तो हेलो गाइस, आज मैं सुबह सुबह जल्दी उठ गया था क्योंकि आज हमारे बाड़े में ट्रैक्टर आने वाला है। और उठकर मैं पीने आ जाता हूँ चाय। और यहाँ पर चाय पीने के बाद आज सुबह सुबह बहुत सर्दी थी तो हमने भाई यहाँ पर अच्छे से हाथ सेके। और हाथ सेकने के बाद हम आ जाते हैं सीधे अपने बाड़े में। और जब तक मैं यहाँ पर आया था ट्रैक्टर यहाँ पर आ चुका था। और गाइस ट्रैक्टर ने यहाँ पर अच्छे से हकाई मतलब कि चालू कर दी थी। और ऑलमोस्ट हमारा पूरा बाड़ा हक चुका था। ट्रैक्टर से हकने के बाद हमने भाई थोड़ी देर बाद इसमें पानी छोड़ दिया और पानी से पूरे से इसको गीला कर दिया। और इसमें हम बोएंगे मेथी और कासमी। और गैस हमारे पास वाले बाड़े में कब का बो दिया था, इसलिए भाई जल्दी मेथी उग चुकी थी। मैं यहाँ पर पानी छोड़कर सीधे अपने घर आ जाता हूँ। और आप लोग अब सब्सक्राइब कर लो एंड फॉलो कर लो।